आज का दिन आए हुए डीएम का रिप्लाई करते हुए और कुछ लोगों को क्लाइंट्स कैसे लाते हैं इसकी गाइड देते हुए चला गया। और इसमें से कुछ क्लाइंट्स का वर्क भी आता है। तो हेलो, मैं हूँ एक वीडियो एडिटर और मैं अगले 2 मंथ के अंदर वीडियो एडिटिंग से पीसी बिल्ड करने का चैलेंज लिया हूँ। आज है मेरा डे 11। तो हमारा पे फर्स्ट क्लाइंट को अपने यूट्यूब लॉन्ग फॉर्म वीडियो एडिट करवाना था, और दूसरी क्लाइंट को अपनी जिम वीडियो एडिट करवानी थी, और तीसरी क्लाइंट को अपनी यूट्यूब शॉर्ट और लॉन्ग फॉर्म दोनों एडिट करवानी थी, और चौथे क्लाइंट को अपना मेकअप आर्ट का एक वीडियो चाहिए था। और इन सबको मिलाकर आज की अर्निंग हुई है 1200 रुपए। अगर आपको भी जानना कि क्लाइंट्स कैसे लाते हो तो आप मुझे फॉलो करके नीचे कमेंट कर देना क्लाइंट्स, और मैं तुम्हारे डीएम में कुछ गाइड्स भेज दूंगा। और आप फॉलो करके ही कमेंट करना, वरना ऑटोमेशन वर्क नहीं करता।